क्वेश्चन आंसर करने जा रहे हैं लेसन नंबर 4 क्लास 4 लेसन नेम इज रेन इन समर जो रिटन बाय हेनरी वाटसन लॉन्गफेलर। द फर्स्ट क्वेश्चन इज आफ्टर व्हाट हैज द रेन कम। आंसर में हम लिखेंगे द ब्यूटीफुल रेन कम्स आफ्टर डस्ट एंड हीट। सेकंड क्वेश्चन हमारा रहेगा कि व्हाट डज द रेन डू ऑन द रूफ। द रेन क्लैटर्स अलोंग द रूफ, ये हमारा आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का। क्वेश्चन नंबर थर्ड फ्रॉम वेयर डज द रेन गश आउट। थर्ड का आंसर हमारा रहेगा द रेन गश आउट फ्रॉम थ्रोट ऑफ ओवरफ्लोइंग स्पॉट्स। फोर्थ क्वेश्चन है व्हाट डज द रेन डू टू द विंडो पेन। इसका आंसर रहेगा द रेन टू द विंडो पेन इट इज लाइक द थ्रोट ऑफ overflowing spot and it is pores and pores। फिफ्थ क्वेश्चन रहेगा व्हाट डज द कंट्री लुक लाइक। किस तरह की कंट्री दिखती थी हमें। द कंट्री लुक लाइक अ लेपर्ड्स टॉनी एंड स्पॉटेड हाइड। फिल इन द ब्लैंक्स, यहाँ पे हमें सेंटेंसेस पूरे करने हैं स्टोरी को देख के। हाउ ब्यूटीफुल इज द रेन आफ्टर द डस्ट एंड हीट इन द बियर्ड एंड फेरी इज इन द नैरो लेन ऑफ ब्यूटीफुल इन द रेन। हाउ इट ग्लैटर्स अलोंग द रोड्स, ये आपको स्टोरी में से देख के इसको कंप्लीट करना है। स्टोरी ही है, बस बीच के आपको गेसिंग बोर्ड्स दिए हुए हैं, इसको आपको कंप्लीट करना है। बस यही है।